पिछली वीडियोस में मैंने आपको पेंसिल की मदद से सोल्डरिंग मशीन बनाना बताई थी, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको पेंसिल की मदद से वेल्डिंग मशीन बनाना बताऊंगा। इसके लिए आपको एक इस तरह की 2 रुपए वाली पेंसिल ले लेनी है और चाकू की मदद से इसे बीच में से काटकर इसका एक टुकड़ा काट लेना और इसे अच्छे से छील लेना और चाकू की मदद से इसे आगे से तब तक छीलना है जब तक इसके अंदर वाला गोटा बाहर ना आ जाए, बिल्कुल कुछ इस तरह से। और 2 वायर के टुकड़े लेकर एक वायर को पेंसिल के गोटे के साथ इस तरह से मजबूती से बांध लेना और टेप लगाकर तार को पेंसिल पर ही चिपका देना। एक शेविंग ब्लेड लेकर दूसरे वायर के टुकड़े को इसके साथ बांध लेना और 3 ऐसी बैटरियां लेकर इन्हें आपस में कुछ इस तरह से जोड़ लेना। अब इसके साइड वाले दोनों टर्मिनल्स को भी जोड़ना पड़ेगा, तो इसके लिए कोई भी पुरानी बैटरी ले लेनी है जो खराब पड़ी और इसे छीलकर इसके ऊपर वाले ये दोनों टर्मिनल्स निकालकर इनके 2 टुकड़े कर लेने और पेंसिल की वायर को एक टुकड़े के साथ अटैच कर लेना। बिल्कुल इसी तरह ब्लेड की वायर को भी छीलकर दूसरे टुकड़े के साथ अटैच कर लेना और इन दोनों टुकड़ों को बाकी बचे हुए दोनों टर्मिनल्स के साथ अटैच कर लेना। अब आप इसकी मदद से किसी भी चीज को इजीली वेल्ड कर सकते हो।